આ વર્ષે ગુજરાતમાં ચોમાસું વહેલા ન્યૂઝ ચોમાસાને લઈ રાજ્યના ખેડૂતો માટે અકમન થશે રાજ્યમાં કાળઝાળ ગરમી વચ્ચે એક રાહતના સમાચાર સામે આવ્યા છે વાત જાણે એમ છે કે ચોમાસાને ને રાજ્યના ખેડૂતો માટે એક સારા સમાચાર છે હવામાન વિભાગે રાજ્યમાં ચોમાસુ સારું રહેવાની આગાહી કરી છે હવામાન વિભાગમાં વૈજ્ઞાનિક અભિમન્યુ ચૌહાણે રાજ્યમાં ચોમાસુ સારું રહેવાની આગાહી કરી છે હવામાનની આગાહી મુજબ રાજ્યમાં એકથી બે દિવસ વહેલા ચોમાસાનું આગમન થશે તેને લઈ છેલ્લા કેટલાક દિવસથી પડતા આકરા તાપથી રાહત મળી શકે છે મહત્વનું છે કે અઠવાડિયા બાદ પ્રિય મોનસૂન એક્ટિવિટી શરૂ થશે તો દક્ષિણ ગુજરાતના કેટલાક ભાગોમાં વરસાદ પડી શકે છે तो इस हफ्ते जो है गुजरात में मौसम मुख्य तौर पर जो है ड्राई देखने को आ, मिलेगा साथ ही साथ अगर हम बात करें पिछले 24 घंटे में कैसा रहा है वेदर उसमें जो है मुख्य तौर पर हम अधिकतम तापमान की बात करें तो उसमें सबसे अधिकतम तापमान बयालीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस से, सुरेंद्र नगर में तथा तो अहमदाबाद में बयालीस डिग्री सेल्सियस से, गांधीनगर में इकतालीस डिग्री सेल्सियस से, तापमान दर्ज किया गया है और अगले आगे वाले हफ्ते में भी जो है तापमान नो लार्ज चेंज में बना रहेगा विद राइजिंग टेंडेंसी कुछ जगहों पे तापमान एक से दो डिग्री राइज करेगा आगे आने वाले पांच दिनों में साथ ही साथ अगर हम बात करें रेनफॉल की तो अभी ये रेनफॉल की जो है किसी भी प्रकार के जो है चांसेस नहीं देखने को बन रहे गुजरात में हालांकि जो है एक सिस्टम जो है गुजरात के सौराष्ट्र एरिया में जो है बना हुआ है जिसकी वजह से जो है छुटपुट जो है अगर लोकल कन्वेक्शन की वजह से जो है आ, कुछ जगहों पर जो है एक आध जगहों पर जो है बहुत हल्की आ, बारिश देखने को मिल सकती है इसकी नहीं है आ, बट आ, हमने जो है किसी भी गुजरात के किसी भी हिस्से में जो है रेनफॉल के डिस्ट्रीब्यूशन नहीं दिया है ओवरऑल हम बात करें तो गुजरात में जो है आ, बारिश जो है इस बार जो है काफी अच्छी देखने को मिलेगी और ये बारिश जो है जैसा अनुमानित है वैसा एवं नॉर्मल जो है देखने को मिल सकती है हमें इस सीजन जो पिछले से ज्यादा देखने को मिलेगा पूरे गुजरात में जिसमें सौराष्ट्र कच्छ की बात करें तो उस हिस्से में जो है गुजरात के मुकाबले ज्यादा बारिश देखने को मिल सकती है